अरे बाप रे, इस मैडम ने तो मेरी रंगोली बना दी। मैं अभी ये रंग बिरंगी गोलियां प्लेट में निकाल देती हूँ। अरे यार, इस मैडम ने तो मुझे प्लेट में निकाल लिया। अरे बाप रे, अभी इस मैडम ने मुझे गोल लाइन में लगा दिया। अरे अभी ये मैडम कहाँ चली गई? मैं अभी इस गिलास में पानी भर लेती हूँ। अरे यार, ये मैडम गिलास में पानी क्यों लेकर आ गई? अरे बाप रे, अब इस मैडम ने मेरे ऊपर पानी डाल दिया। अरे वाह यार, मेरी सारी गोलियों का कलर निकल कर एक रंगोली बन गई। अरे बाप रे, अब इस मैडम ने मुझे चॉपस्टिक में क्यों पकड़ लिया? मैं अभी ये नीली गोली खा लेती हूँ। अरे नहीं, इस मैडम ने तो मुझे खा लिया।